पक्षी चरक के अनुसार चाहे जितनी भी भयंकर खांसी हो सिर्फ 1 मिनट में जड़ से खत्म करना। क्या है खांसी रोग पर सुगम चिकित्सा? सोंठ को अग्नि पर सेक उसमें बराबर का गुड़ मिला के छोटे बेर के समान गोलियां बना ले। 2 घंटे के अंतर से एक एक गोली का रस चूसने से खांसी मिटती है। वासा के पत्ते और जड़ को सौंठ के साथ पिसकर सेवन करने से सभी प्रकार की खांसी शांत होती है। अदरक के छोटे 2 टुकड़े करके ऊपर से सैंघानमक डालकर भून ले और 1-2 टुकड़ा मुख में रख के उसका रस चूसते रहे तो सभी प्रकार की खांसी का नाश होता है। अगर हमारी दी गई जानकारी आपको अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को फॉलो जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।